फ्रेंड्स, आज मैंने बनाया है कफ एंड कोल्ड रिलीफ लॉलीपॉप। इसे बनाने के लिए कुछ ही चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है और फटाफट से बन के तैयार हो जाता है। तो इसे बनाने के लिए हमने को अच्छे से छील लिया है और धुल लिया है और इसे इस तरह से ग्रेट कर लिया है। अब हम इसका रस निकाल लेंगे और इसे हम गैस पे चढ़ा देंगे और थोड़ी देर पकने देंगे। इसके बाद इसमें हम गुड़ डालेंगे और इसे भी चलाते हुए पकाएंगे। इसके बाद मैंने इसमें शहद डाला है, थोड़ा सा काला नमक डाला है, थोड़ा सा मैंने सोंठ का पाउडर डाला है, काली मिर्च थोड़ी सी डाली है और थोड़ा सा लौंग का पाउडर डाला है। और इसके बाद मैंने थोड़ा सा घी डाल दिया है ताकि इसमें सॉफ्टनेस भी बनी रहे और इन्हें अच्छे से हम मिला लेंगे। इसके बाद इसमें हम थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से पकने देंगे और इसे तब तक पकाना है जब तक कि ये जमने की कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाता है। और ये अब पककर तैयार हो चुका है और इसकी अब हम लॉलीपॉप तैयार करेंगे। ये कफ और कोल्ड के लिए बहुत ही लाभदायक है और बच्चे इसे खूब इंजॉय करके खाते हैं। और इसे बनाने में बहुत टाइम भी नहीं लगता है। मेरे बच्चों ने तो इसे खूब इंजॉय करके खाया और इन्हें बहुत ही टेस्टी भी लगा। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने बच्चों को कफ और कोल्ड से बचा के रखिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।